गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। गुड मॉर्निंग। मैं रंजीत, अपना भारत डॉट ऑनलाइन। आज नए शॉप ओनर के साथ मिस्टर अर्जुन जी से बात करेंगे। और अपना भारत डॉट ऑनलाइन के अंदर थोड़ा सा हमने चेंजेस किया है। अब हम शॉप ओनर का पहले इंटरव्यू लेते हैं, उनसे खुद जानते हैं कि उनके शॉप के अंदर क्या है, और फिर हम उनकी जो जो सर्विसेज हम देते हैं तब हम उन पे बात हम करते हैं। चलिए अर्जुन जी का स्वागत करते हैं अपने चैनल पे। अर्जुन जी, आज हम अर्जुन जी के शॉप पे हैं और अर्जुन जी से बात कर रहे हैं। और अर्जुन जी जो ग्रिल का काम करते हैं। चलिए अर्जुन जी से बात करते हैं। अर्जुन जी, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। और आप कब से काम कर रहे हैं और इस लाइन में कब से, थोड़ा हमारे अपने ग्राहक को बताइए। सर, मैं बचपन से ही काम करता हूँ। Okay. मैं पढ़ाई करी है। 8वीं क्लास तक पढ़ाई। 8वीं क्लास 8वीं क्लास तक पढ़ाई करने के बाद में उसके बाद मैंने पढ़ाई की तरफ देखा नहीं। पढ़ाई की तरफ देखा नहीं तो फिर मैंने कहा सामने ही काम होता था। नीचे हम ऊपर हम रहते थे दूसरे फ्लोर पे। उसके बाद नीचे काम करते थे। तो उनको देख देख के मेरे अंदर एक वो आया जुनून की चलो ठीक है मैं भी करके देखता हूँ। फिर उनको देख के फिर मैं करने को सोचा। कब से शुरू किया आपने? ये मैंने सर किया करीब हो गया होगा 10 साल। 10 साल? 10 साल। मतलब मोटा दस मोटी। साल में मैंने 6 साल मैंने काम सीखा। 6 साल के बाद में काम सीखने के बाद में फिर मैंने अपनी शॉप खोली। हम्म। जो मेरी शॉप ये है। शॉप का नाम क्या है? एक है वेल्डिंग वर्क। एके वेल्डिंग वर्क, बहुत बढ़िया। मतलब अर्जुन से ए लिया है, एके वेल्डिंग वर्क, ये हाँ जी। तरह। ओके ओके। तो क्या मतलब कस्टमर को, किस तरह का कस्टमर आपके पास आएगा, क्या सर्विस, थोड़ा उसके बारे में हमारे बता। यहाँ एसएस का भी काम होता है। हम्म जैसे एसएस की 304 की रेलिंग होती है। हम्म रेलिंग होता है, 304 का गेट होता है। हर एक डिजाइन बनता है हमारे पास में। हम्म लोहे का बन जाएगा आपका। हम्म लोहे के बाद में है आप शटर बनवा लीजिए। हम्म शटर कोई से भी शटर हो, मोटर वाला, गेयर वाला हम्म और उपलब्ध है हमारे पास। ये भी हम्म बनाते हैं। बाकी आप शटर हो गया, गेट, ग्रिल। ग्रिल। हाँ, जो जीने की रेलिंग होती है एसएस की हम्म लोहे की। हम्म किसी भी डिजाइन में आप दीजिए, किसी भी डिजाइन में हम्म हम उसे उपलब्ध करेंगे। ओके। उसे करके देंगे बिल्कुल आप। गेट वेट और जो। इतने दिन हो गया हमारे पास कोई शिकायत हमारे कस्टमर कोई भी, क्योंकि हम आपको काम करके देंगे जितना अच्छा करके देंगे, आप कभी शिकायत नहीं करेंगे। कस्टमर सेटिस्फेक्शन भी आपका हंड्रेड बिल्कुल परसेंट है, बहुत हंड्रेड बढ़िया, परसेंट बहुत बढ़िया। इन 6 सालों में हम्म बिल्कुल भी कोई शिकायत नहीं आया अभी तक। जहाँ पे भी काम किया है हम्म अभी खुशी खुशी हम्म सब कोई कहता है कि हाँ इनका काम अच्छा है। और हम करके भी आते हैं, इस रिटर्न हमें बुलाते भी हैं कि हाँ आप आइए हमारे यहाँ काम पे। इसमें जो एक जो चैलेंजेस मैंने और उनसे बात किया था, चैलेंजेस आता जी। है डिलीवरी का आता था। आपका डिलीवरी रेट क्या है? टाइम, जो टाइम देते हैं उस पर हाँ डिलीवर कर देते हैं? उस पर डिलीवर कर देते हैं बिल्कुल। एकदम हंड्रेड ये परसेंट 100% बहुत है बढ़िया, उसमें। बहुत क्योंकि ये चैलेंजेस मेरे देखो, को। हाँ। हाँ ये तो है ही है। हम्म जैसे हमने आपको टाइम लिया, हम हम्म 2 दिन पहले और टाइम लेंगे ना आपसे हम्म। कि सर इस चीज को हम इतने टाइम में करेंगे, तो आपसे टाइम लेंगे तो सीधू करेंगे हम। तो आप अभी जो इस किस किस एरिया में कवर करते हैं यहाँ पे? आप देखो, दिल्ली, राजस्थान, हरियाणा। दिल्ली में तो पूरा दिल्ली है, कहीं पे भी आप कॉल कर सकते हो। अभी आपने अर्जुन जी को सुना। अर्जुन जी ने काफी अच्छी अच्छी बातें की अपने बारे में, और काफी अपने एक्सपीरियंस के बारे में बताया। और हमने जो अर्जुन जी का बनाया है, अर्जुन जी से जो अर्जुन जी ने हमें पेमेंट किया, और जो सर्विसेज अर्जुन जी का हमने उनके पोर्टल पे लाया हूँ, तो वो उसको एक बार अगर देखें तो अर्जुन जी का व्यवसाय वेल्डिंग का काम, 10 साल का अनुभव है उनका। एके वेल्डिंग वर्क के नाम से इनका है। और ये दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, ऑल ओवर इंडिया में ये वैसे करते हैं। मेनली जो इन्होंने दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान का इन्होंने जिक्र किया। और इनके जो शॉप के अंदर जो ऑलरेडी आप अर्जुन जी बता भी रहे थे क्या क्या काम करते हैं, उसमें रेलिंग का निर्माण, गेट का निर्माण, शटर का निर्माण, और मोटर गियरिंग फिटिंग जो होता है इस शटर के अंदर, ग्रिल का, जो ग्रिल आप देखते हैं कि ग्रिल डिफरेंट डिफरेंट तरह का ग्रिल होता है, उसका निर्माण ही करते हैं। सीढ़ी पे आप देखते हैं, सीढ़ियों का रेलिंग होता है, उस पे लोहे का फर्नीचर का निर्माण। खिड़की और दरवाजे का ग्रिल, जो खिड़की और दरवाजे के अंदर ग्रिल लगाया जाता है, उनका निर्माण करते हैं। जालियाँ और बाड़े जो होते हैं, जैसे कि आप छत के पे देखते हैं बाड़े होते हैं, वो भी बनाते हैं। ट्रॉली और वाहनों, बॉडी बिल्डिंग, इस फोल्डिंग गेट और शटर, वेल्डिंग रिपेयर और मरम्मत, किसी तरह का वेल्डिंग रिपेयर मरम्मत, ये अपने सेंटर पे करते हैं। अगर इससे आप कांटेक्ट करना चाह रहे हैं, अगर मैं इसकी कुछ गैलरी, ऑलरेडी आपको गैलरी काफी हमने दिखाया उनसे जब बात कर रहे थे, बाकी और अगर गैलरी इनको दिखाऊं, ये जो वेबसाइट 5 पेज की वेबसाइट हम लोग बनाते हैं, उसमें अबाउट अस, शॉप, गैलरी, डाउनलोड, इंक्वायरी होता है। तो गैलरी के अंदर ये सारे प्रोडक्ट आप देखेंगे, ये सारे गैलरी पे जो आप दिख रहे हैं, रेलिंग वेलिंग जितने तरह के सारे प्रोडक्ट आपको यहाँ पे दिख रहा है। डाउनलोड सेक्शन में ये अगर कुछ अपने डाउनलोड कुछ प्रमोशन करते हैं ये, तो ये
आपको डाउनलोड सेक्शन में डाल सकते हैं। और इनसे कांटेक्ट करना आप अगर चाहते हैं तो आप डायरेक्टली इनसे इनके मोबाइल पे फ़ोन कर सकते हैं, इनको ईमेल कर सकते हैं। इनका एड्रेस है A124 मदनपुर खादर, सरिता बिहार, साउथ दिल्ली। यहाँ कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि अर्जुन जी आपसे कांटेक्ट करें, तो आपको नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डाल के छोड़ देना है, तो अर्जुन जी के पास, इनके पोर्टल पे अर्जुन जी का इंक्वायरी चला जाएगा, अर्जुन जी आपसे कांटेक्ट कर लेंगे। अगर आपको भी लगता है आप भी अपनी वेबसाइट शॉप बनाना चाहते हैं, अपना भारत डॉट ऑनलाइन पे जाके रजिस्टर कर लें, हमारी टीम आपसे कांटेक्ट करेगा और आपकी भी वेबसाइट, जिस तरह हमने अर्जुन जी की वेबसाइट बनाई, उसे हम आपकी भी वेबसाइट बनाएंगे। थैंक यू वेरी मच।